समाज की कदर नहीं करते उन लोगों के बीच रहकर तुम इस जमीन पर गिरे खाने के लिए इतना तड़प रही हो, तो तुम्हारी बेबसी मैं समझ सकता हूँ। मतलब के पीछे भागने वाली ये दुनिया किसी की बेबसी नहीं समझती। अपना हक इस जालिम जमाने से खुद ही छीनना पड़ता है। इन सब के बारे में मत सोचो, क्योंकि इनमें इंसानियत नाम की चीज नहीं है। ऊपर वाले के बाद दुनिया में मां से बढ़कर किसी का दर्जा नहीं होता।